Hello and welcome everyone for the next session, the new session of yours for the chapter number 10, Physics. In the last class, we had discussed about the refraction of light and we understood one more theory. Yes, exactly. The refraction of light through the rectangular glass slab. And secondly, that theory was known as lateral shift, right? I'm not going in much depth about this, but let's just discuss the overview of the refraction of light. So you know the refraction. What do we mean by the word refraction? Refraction means the light is not going to get bounced back, right? It is going to get passed through or going to penetrate through, okay? And if the light is going to pass through or penetrate, right, then there are the chances that light is going to get bent, right? Or not only chances, but exactly going to get bent, right? And bending of this light is known as refraction of light. Actually, I was right. Refraction of light. Okay. How this bending will done? So if the light is passes from the rarer medium to the denser medium, then the light is going to bend towards the normal. And if the light is going to pass from the denser medium to the rarer medium, then it is going to get bent away from the normal. Okay, right? Then what do we mean by this rarer medium and denser medium then? Rarer medium, the two mediums through which the light is going to passes from, right? So if we do the comparison between them, right, for the density, the which of them has the higher density will be considered as a denser medium, and the one which has the lower density in the comparison of two will be considered as a rarer medium. Okay, chale. So here we have the next topic, the laws of refraction of light. Agar aap logo ko laws of reflection of light agar yaad ho, to usme hamare paas do laws the, right? The first law was theta I is equals to theta r. Theek hai? Matlab that is the angle of incidence is equals to angle of, yes, reflection. Dono angle kya hote the? Equal hote the. Yahan pe क्योंकि लाइट जो है वो सीधी पास नहीं हो रही है, वो बेंड हो रही है, इसलिए उन दोनों के जो एंगल्स हैं वो एंगल्स सेम नहीं होंगे, राइट? तो एंगल्स क्या होंगे? दोनों का साइन एंगल लिया जाता है, साइन आई अपॉन साइन आर. ठीक है, नाउ दिस आई स्टैंड्स फॉर इंसिडेंस एंड आर स्टैंड्स फॉर रिफ्रैक्शन. ओके, और ये जो साइन है वो आपका एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, राइट? जो आप लोग आपके इसी स्टैंडर्ड में मैथ्स में पढ़ेंगे, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री वाले चैप्टर के अंदर. वंस यू हैव दिस पर्टिकुलर वन इन योर स्टडी, यू विल डेफिनेटली कम टू नो व्हाट इट एग्जैक्टली इट इज. ओके, तो यहाँ पे एक चीज याद रखनी है आपको कि दोनों एंगल्स जो है वो इक्वल नहीं होंगे, तो क्या होगा? उनका जो रेशियो है, राइट, अभी जो मैंने आपको बोला साइन आई अपॉन साइन आर इज इक्वल्स टू कॉन्स्टेंट. यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा था दैट इज इक्वल्स टू कॉन्स्टेंट. दिस इज लॉ. हाँ, दिस लॉ इज नोन एज स्नेल्स लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन. अंडरस्टूड, राइट? तो ये आपका फर्स्ट लॉ हो गया रिफ्रैक्शन के लिए. ठीक है, सेकेंड लॉ जो मैं आपको बोलने वाला हूँ वो आपका रिफ्रैक्शन के लिए एंड रिफ्लेक्शन के लिए, दोनों के लिए सेम है. यहाँ पे वो मैंने पहला लिखा है, देखिए क्या लिखा है. द इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे एंड द नॉर्मल ड्रॉन टू द सर्फेस टू ट्रांसपेरेंट मीडियम और द मीडिया एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंस ऑल लाई इन द सेम प्लेन. ठीक है, तो सेकेंड लॉ जो है वो दोनों में क्या है? सेम है. सिर्फ फर्स्ट लॉ ही दोनों का डिफरेंट है. रिफ्लेक्शन में दोनों एंगल आपके सेम थे, इक्वल थे, राइट? लेकिन यहाँ पे उन दोनों का साइन एंगल जो है वो क्या होगा? आपका कॉन्स्टेंट होगा,
ओके चलिए नेक्स्ट यहां पे आपको टॉपिक दिया है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. नाउ व्हाट डू वी मीन बाय दिस वर्ड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. तो यहां पे उसकी डेफिनेशन ऑलरेडी दी हुई है. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज द स्पीड ऑफ लाइट इन एयर और वैक्यूम डिवाइडेड बाय द स्पीड ऑफ लाइट इन अ मीडियम. ओके इसको बोला जाता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. ओके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को एन से डिनोट किया जाता है. एन इज इक्वल्स टू सी बाय वी. और उसको अलग तरीके से अगर लिखना हो तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब दो आपके जो मीडियम है मीडियम वन एंड टू राइट, तो उसको ऐसे तरीके से लिखा जाता है एन टू वन. एन स्टैंड्स फॉर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. ओके तो वो क्या होगा द स्पीड ऑफ लाइट इन मीडियम वन अपॉन स्पीड ऑफ लाइट इन मीडियम टू. ओके राइट तो वी वन बाय वी टू शॉर्टकट में उसको लिखा जा सकता है. आई होप यू गाइज आर क्लियर विद द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. नाउ आपके टेक्स्ट बुक के अंदर आपको एक टेबल दिया हुआ है राइट, जिसके अंदर अलग अलग एलिमेंट्स लाइक एयर ग्लास वाटर और भी सारे हैं जिसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस आपको लिखे हुए हैं. तो उसको अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर से आपको पता चलेगा द डायमंड इज द वन विच हैज द हाईएस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. ओके राइट और ये एग्जाम में भी आता है, बहुत बार पूछा जा चुका है. द डायमंड इज अ नोन मटेरियल ऑन द अर्थ विच हैज द हाईएस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. अंडरस्टूड क्लियर. ओके नेक्स्ट टॉपिक वी हैव इन द रिफ्रैक्शन इज लेंसेस. एंड लेंसेस के आगे भी आपको एक वर्ड लिखा हुआ है दैट इज स्फेरिकल लेंसेस. जैसे हमारा स्फेरिकल मिरर्स थे राइट, वैसे ही यहाँ पे हमारे पास है स्फेरिकल लेंसेस. ठीक है तो ये जो स्फेरिकल लेंसेस हैं, ये स्फेरिकल लेंसेस ऑब्वियसली जैसे मिरर के मतलब मिरर में हमने स्फेरिकल मिरर को क्या बोला था कि वो जो मिरर है कॉनकेव या तो कॉन्वेक्स राइट, वो किसका पार्ट है, एक स्फीयर का पार्ट है राइट. तो यहाँ पे ये लेंसेज भी स्फीयर के ही पार्ट है, लेकिन ऑब्वियसली एक स्फीयर का नहीं होगा, दो स्फीयर के पार्ट होंगे. अंडरस्टूड समझ आया राइट, समथिंग लाइक दिस. मतलब ये एक स्फीयर और ये दूसरा स्फीयर, तो उन दोनों का जो इंटरसेक्शन होके मतलब ये वाला जो पोर्शन बना वो आपका एक लेंस बनेगा. ठीक है तो देखते हैं. द स्फेरिकल लेंस इज अ ट्रांसपेरेंट मटीरियल बाउंडेड बाय द टू सर्फेसेस वन और बोथ ऑफ विच आर स्फेरिकल. अंडरस्टूड दिस राइट. चले द स्फेरिकल लेंसेज आर ऑफ अ टू मेन टाइप्स एंड दे आर कॉन्वेक्स एंड कॉनकेव लेंसेज. जैसे हमने मिरर में पढ़ा था एग्जैक्टली सेम चीज, हम ये जो लेंसेज पढ़ रहे हैं ना उसको हम रिलेट करके पढ़ेंगे. किसके साथ रिलेट करके पढ़ेंगे एग्जैक्टली हम उसको रिलेट करेंगे हमारे मिरर्स के साथ. ओके तो जैसे हमारे पास कॉनकेव लेंस एंड कॉन्वेक्स लेंस है, उसी तरीके से हमारे पास पहले जो हमने पढ़ लिए हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के अंदर कॉनकेव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर. ओके तो कॉन्वेक्स के बारे में देख लेते हैं पहले. तो ये जो फर्स्ट मिरर सॉरी फर्स्ट लेंस है दैट विल बी कंसिडर्ड एज एन कॉन्वेक्स लेंस. यू कैन सी ये लाइट, लेट मी जस्ट जूम इन दैट यू कैन सी इट क्लियरली. यू कैन सी देयर इज अ लाइट कमिंग राइट एंड इट इज गेटिंग बेंट राइट. सेम वे द लाइट इज कमिंग एंड इट इज गेटिंग बेंट. सो अगर आप लोगों को याद हो तो यही चीज हमारी किस में होती थी, कॉनकेव मिरर में होती थी राइट. कॉनकेव मिरर के अंदर भी जो पैरेलल बीम ऑफ लाइट से वो रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पॉइंट पे मीट करते थे राइट. तो यहाँ पे भी आप देखिए ये सारे जो रेज हैं वो सारे रिफ्रैक्ट होके एक पॉइंट पे मीट कर रहे हैं. तो हमने कॉनकेव मिरर को क्या बोला था, कॉन्वर्ज मिरर बोला था या तो कॉन्वर्जिंग मिरर बोला था. तो यहाँ पे हम कॉन्वेक्स लेंस को क्या बोलेंगे, कॉन्वर्जिंग लेंस बोलेंगे या तो कॉन्वर्ज लेंस बोलेंगे. ठीक है तो इसका उल्टा हमारा कॉनकेव लेंस हो जाएगा. कॉनकेव लेंस क्या हो जाएगा हमारा, डाइवर्जेंट.
आया समझ में? राइट right, देखो यहाँ पे है ये वाला जो है वो हमारा होगा यस कॉनकेव लेंस। यहाँ पे देखिए ये लाइट रिफ्रैक्ट होके ऐसे गई, यहाँ से ये ऐसे जाती है, ये लाइट ऐसे गई और ये इस तरह गई, तो जो लाइट है वो क्या हो रही है, डाइवर्ट हो रही है। राइट एंड दैट्स व्हाई दिस विल बी कंसिडर्ड एज एन डाइवर्जिंग लेंस। ओके पढ़ लेते हैं कॉन्वेक्स लेंस में क्या दिया हुआ है। इट इज थीकर इन द मिडल एंड थिनर एट द एजेस, यू कैन सी दैट। राइट द रे ऑफ लाइट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर द रिफ्रैक्शन थ्रू द कॉन्वेक्स लेंस मीट एट अ पॉइंट एंड इफ इट इज मीटिंग एट अ पॉइंट देन इट विल बी कंसिडर्ड एज एन कॉन्वर्ज ऑन अ प्रिंसिपल एक्सिस। एंड वो जिस पॉइंट पे मीट कर रही है उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, एफ, दैट इज प्रिंसिपल फोकस। चले नेक्स्ट है कॉनकेव लेंस। तो कॉनकेव लेंस में भी सेम ही होगा। कॉनकेव लेंस जैसे आप फिगर में देख पा रहे हैं, कॉनकेव लेंस इज थीनर एट द मिडल एंड थीकर एट द एजेस। द रेज ऑफ द लाइट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन गेट डाइवर्ज्ड एंड अपीयर्ड टू कम फ्रॉम अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस ऑन द सेम साइड ऑफ द लेंस। राइट जैसे हम कॉन्वेक्स मिरर में करते थे, लाइट मतलब डाइवर्ज हो रहे थे तो उसको पीछे हम ड्रैग करते थे ना। राइट यहाँ पे भी हम वही करेंगे, तो मतलब वो जो डाइवर्ज हो रहे हैं तो हम उसको यस ड्रैग करके पीछे की तरफ, मतलब जो लेंस है लेंस के सामने ही वहां पे उसको इकट्ठा करेंगे एंड वहां पे उसका प्रिंसिपल फोकस बनेगा। इज दिस क्लियर टू एवरीवन? द कॉन्वेक्स लेंस एंड कॉनकेव लेंस, जो हमारा कॉनकेव मिरर था राइट वो हमारा कॉन्वेक्स लेंस बन गया, और जो हमारा कॉन्वेक्स मिरर था वो हमारा कॉनकेव लेंस हो गया। अंडरस्टूड दिस एवरीवन? चलिए यहां पे रिफ्रैक्शन बाय द स्फेरिकल लेंसेस। आप लोगों को टर्मिनोलॉजीज तो याद होंगी जो हम लोगों ने रिफ्लेक्शन के टाइम पे की थी। राइट सेंटर ऑफ कर्वेचर, रेडियस ऑफ कर्वेचर, द फोकल पॉइंट, रिमेंबर दिस? राइट वही सारी यहाँ पे भी है, पोल एंड ऑल। यहाँ पे पोल नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, ऑप्टिकल सेंटर होगा। क्या होगा? ऑप्टिकल सेंटर होगा। यू कैन सी हियर ये जो सेंटर पॉइंट होगा ना लेंस का, उसको क्या बोला जाता है, ऑप्टिकल सेंटर बोला जाता है। एंड किससे डिनोट किया जाता है, ओ से। आया समझ में? राइट बाकी की जो टर्मिनोलॉजीज हैं वो सेम ही है फॉर द मिरर एज सॉरी फॉर द लेंस एज वेल। राइट आप लोगों को एक और चीज याद होगी कि हमने मिरर में इमेज फॉर्म करने के लिए सेट्स और द पेयर ऑफ रेज का यूज किया था। राइट तो यहाँ पे भी हम लेंस के अंदर भी इमेज फॉर्मेशन के लिए पेयर ऑफ रेज का यूज करेंगे। हाउ मेनी नंबर ऑफ रेज वी हैव यूज्ड ओवर देयर इन द मिरर? फोर, चार टाइप के रेज देखे थे। यहाँ पे हमारे पास चार नहीं होंगे, मतलब जो मिरर में लास्ट वाला था ना राइट जो इंसिडेंट रे डायरेक्टली पोल के पास आता था और रिफ्लेक्टेड रे पोल में से निकल जाता था राइट और उसका एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन सेम था। राइट वो जो फोर्थ वाला हमारा होगा रे वो यहाँ पे हमारा एप्लीकेबल नहीं होगा। आप लोगों को याद आया, मैं ड्रॉ करके बताता हूँ। देखो ये मिरर था हमारे पास राइट, इंसिडेंट रे यहाँ पे पोल के पास था राइट और रिफ्लेक्टेड ऐसे था, तो यहाँ पे ये हमने आई लिखा था और यहाँ पे हमने आर लिखा था, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन सेम होगा। रिमेम्बर दिस? राइट ये वाला हमारा इसके अंदर नहीं होगा। अदर देन दैट बाकी के जो भी तीन रेज हैं वो तीन सेम यहाँ पे हम यूज करेंगे। ओके चले पहला वाला हम याद करते हैं मिरर के लिए। तो मिरर में क्या था फर्स्ट रे? यस द इंसिडेंट रे विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस एंड यस आफ्टर रिफ्लेक्टिंग इट इट इज गोइंग टू पासेस फ्रॉम द प्रिंसिपल फोकस। एग्जैक्टली सेम चीज यहाँ पे भी होगी हमारी। आप देख पा रहे होंगे कि दिस इज द इंसिडेंट रे पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस,
एंड रिफ्लेक्ट होने के बाद वो कहां जा रही है, फोकस पॉइंट में से, प्रिंसिपल फोकस में से, यस पास हो रही है, राइट। यहां पे आप देखेंगे 2F1, F2, F2 एंड 2F2, राइट। नाउ यू डेफिनेटली वुड हैव द क्वेश्चन कि ये F1 तो पता चलता है कि वो प्रिंसिपल फोकस है, राइट। और वो प्रिंसिपल फोकस लेंस के दोनों तरफ होगा, क्योंकि लेंस एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है, ठीक है, तो वो दोनों तरफ होगा। तो F1 एंड F2, मतलब लेफ्ट हैंड साइड को F1 नाम दिया है, राइट हैंड साइड को F2 नाम दिया है। नाउ व्हाट इज दिस 2F1 एंड व्हाट इज दिस 2F2, राइट। यू डेफिनेटली वुड हैव दिस क्वेश्चन। आप लोगों को याद होना चाहिए कि हम लोगों ने एक रिलेशन डिस्कस किया था, राइट। क्या डिस्कस किया था? R इज इक्वल्स टू F मल्टीप्लाई बाय 2, या तो हम इसको और तरीके से लिख सकते हैं, F इज इक्वल्स टू R डिवाइडेड बाय 2। द प्रिंसिपल फोकस इज हाफ ऑफ द रेडियस ऑफ कर्वेचर, याद है, राइट। तो इस 2 को अगर हम यहाँ पे लिख दे तो R इज इक्वल्स टू 2F हो जाएगा। तो वो जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है, उस सेंटर ऑफ कर्वेचर को हम इस रिलेशन से डिनोट कर रहे हैं, एंड इसलिए वहां पे C की जगह पे हमने 2F1 एंड 2F2 दोनों तरफ लिखा हुआ है। ओके, आई होप यू गाइज आर क्लियर। तो फर्स्ट रे देख लेते हैं। इन अ कॉन्वेक्स लेंस द रे ऑफ लाइट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस After refraction passes through the focus on the other side of the lens. And same चीज होगी concave lens में भी. In a concave lens, it appears to diverge from the focus on the same side of the lens. Understood? Second देख लीजिए. Second जो हमारा mirror का था वही है, no difference. देखिए, जो प्रिंसिपल था वो फोकस में से पास हो रहा है और रिफ्रैक्टेड जो है वो पैरेलल विद द प्रिंसिपल एक्सिस। सेम चीज यहाँ पे भी, फोकस में से पास हो रहा है और रिफ्रैक्टेड इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। ओके, पढ़ लेते हैं। इन अ कॉन्वेक्स लेंस अ रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू द फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन गोज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। सेम इन अ कॉन्केव लेंस द रे ऑफ लाइट डायरेक्टेड टुवर्ड्स द फोकस After refraction goes parallel to the principal axis. I hope this is clear. Now this is a third and last. Mirror में हमारा जो third ray था वो कहाँ से pass हो रहा था? Center of curvature में से pass हो रहा था, है ना? Center of curvature में से incident ray भी वहाँ से pass होगा and reflected ray भी center of curvature में से ही वापस जाता था, right? यहाँ पे इंस्टेड ऑफ सेंटर ऑफ कर्वेचर हमारा जो रे है, इंसिडेंट रे एंड रिफ्रेक्टेड रे, वो किस में से पास होगा? ऑप्टिकल सेंटर में से। यू कैन सी इन द फिगर, राइट, यू कैन सी हियर द इंसिडेंट रे इज पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर एंड रिफ्लेक्टेड रे इज ऑल्सो गोइंग बैक इन द सेम डायरेक्शन एंड पासिस थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर। इज दिस क्लियर टू एवरीवन? समझ में आया सबको, राइट? देखिए, In a convex lens and a concave lens, a ray of light passing through the optical center goes without any deviation. Understood this? Okay. Now here we have the image formed by the convex lens. तो जैसे हमने मिरर में किया था, दो रेज का यूज करके हम इमेज फॉर्मेशन करेंगे, एग्जैक्टली सेम, नो चेंज। यहाँ पे जैसे हमने लेंस में अभी प्रीवियस स्लाइड्स में तीन रेज देखे, राइट, तीन अलग अलग रेज का यूज किया, तो आउट ऑफ दोस 3 वी कैन यूज एनी 2 रेज टू फॉर्म द इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट। ओके, जैसे हमारा पहला केस मिरर के लिए था, यहाँ पे भी वही है लेंस में भी। द ऑब्जेक्ट इज वेरी फार और एट इनफाइनाइट, ठीक है, ऑब्जेक्ट इज एट infinite or very far from the lens, right? Then what exactly going to happen? See, the first ray has been used, the incident rays are parallel with the principal axis and refracted will be passes through the principal focus. ठीक है, तो ये जो rays जहाँ पे इकट्ठा होंगे वहां पे हमारा जो object है उसका image produce होगा,
ठीक है, तो इमेज जो है वो क्या प्रोड्यूस हुआ, बहुत ही छोटा पॉइंट साइज, एंड उसको हम क्या बोलते हैं, डिमिनिश्ड। ठीक है, तो देखिए, व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी द इमेज इज फॉर्म्ड एट द फोकस एफ टू, एफ टू लिखो या तो ऑन द अदर साइड ऑफ लेंस लिखो, दोनों का मतलब सेम होगा। एट द एफ टू इट इज हाईली डिमिनिश्ड रियल एंड इन्वर्टेड। ओके, चले सेकेंड देखते हैं। सेकेंड में आपको ऑब्जेक्ट जो है वो कहाँ दिया हुआ है, यस सेंटर ऑफ कर्वेचर से थोड़ा सा दूर। अगर यही केस आप मिरर का याद करो तो क्या था, मिरर में भी जब ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर से थोड़ा सा दूर रखते थे हम, राइट, तो हमारा इमेज कहाँ फॉर्म होता था, सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड प्रिंसिपल फोकस के बीच में, और इमेज हमारा उल्टा होता था, एंड जो इमेज था वो क्या होता था, छोटा होता था, राइट, वो इमेज जो है वो छोटा होता था। ओके, तो देख लीजिए यहाँ पे दो रेज का यूज किया है, द फर्स्ट रेज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस एंड गोइंग रिफ्रैक्टेड पासिंग थ्रू द फोकस पॉइंट, राइट, एंड सेकेंड रे जो है वो ऑप्टिकल सेंटर में से पास हो रहा है, राइट, तो दोनों जहां पे इकट्ठा होंगे वहां पे आपको इमेज मिलेगी। यू कैन सी द इमेज इज ऑब्टेन्ड बिटवीन द प्रिंसिपल फोकस एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस, राइट, एंड द ऑब्जेक्ट जो है उसके कंपेरिजन में जो इमेज है वो छोटा है, राइट, तो इमेज हाइट इज स्मॉलर देन दैट ऑफ द ऑब्जेक्ट हाइट। इमेज जो है वो उल्टी दिख रही है आपको, मतलब इन्वर्टेड है, और इन्वर्टेड इमेज का मतलब क्या होगा, मतलब कौन क्या नेचर होगा उसका, रियल, राइट, सो इमेज इज गोइंग टू बी रियल एंड इन्वर्टेड एंड स्मॉलर इन साइज देन दैट ऑफ द ऑब्जेक्ट। ओके, पढ़ लीजिए, when the object is beyond the 2f1, that is beyond the center of curvature, the image is formed between the f2 and 2f2, it is diminished, real and inverted. Third case dekhiye, third case,